أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية صدق الله العظيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان ہیں اور نہایت رحم کرنے والے ہیں. ہرگز نہیں, بلا شبہ انسان سرکشی کرنے لگتا ہے جب وہ دیکھتا ہے کہ وہ بے نیاز ہے, مستغنی ہے. بے شک تمہارے رب ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. بتائیے وہ شخص جو بندے کو روکتا ہے جب وہ نماز پڑھتا ہے, بتائیے اگر وہ ہدایت پر ہو یا تقوی کا حکم اس نے دیا ہو, بتائیے اگر روکنے والا اس نے جھٹلایا اور ٹویٹ پھیرا, کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھ رہے ہیں؟ ہرگز نہیں, اگر وہ باز نہیں آئے گا تو ہم اس کی پیشانی کے بال سخت گرفت میں لیں گے. جھوٹی پیشانی, خطاکار پیشانی. پس وہ بلائے اپنے حمایتیوں کو, ہم بھی بلائیں گے اپنے فرشتوں کو. یہ سورہ علق کی آیتیں ہیں, آیت نمبر 6 سے لے کر آخر تک. جیسا کہ آپ جانتے ہیں یہ سب سے پہلی وحی تھی, اقرا بسم ربک الذی خلق, غار حرا میں جو سب سے پہلے وحی آئی تھی وہ ابتدائی 5 آیتیں تھیں. اس کے بعد کی جو آیتیں ہیں آج والی, یہ پہلی مرتبہ جب گویا اسلام کے نام پر مدبھیڑ ہوئی ہے ابو جہل سے, اس وقت کی یہ آیتیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھنا تو بالکل ابتدا ہی میں سکھا دیا تھا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا لگتا ہے کہ کھل کے جو دعوت دی ہے چوتھے سال نبوت کے 3 سال کے بعد, تو کھل کر علل اعلان دعوت دینے سے پہلے آپ نے مکہ مکرمہ میں نماز شروع کر دی. جاتی ابھی دعوت نہیں دی تھی مگر نماز پہلے شروع کر دی. تو اب یہ عربوں کے لیے, قریش کے لیے ایک نیا تجربہ تھا کہ آپ آ رہے ہیں اور مشرکانہ طریقوں سے ہٹ کر نماز پڑھ رہے ہیں, اس میں سجدہ کر رہے ہیں. تو تب ان لوگوں کو پتہ چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک نئے دین کے پیرو ہو گئے. تو عام جو قریش تھے وہ تو اس کو حیرت سے دیکھ رہے تھے کہ بھائی یہ کون سا طریقہ ہے ان کا, تو یہ ہمارے دین سے ہٹ گئے ہیں. تو عام لوگ تو دیکھ کر چپ رہے, لیکن ابو جہل کا اصل نام ہے ابو الحکم, حکمت والا, لیکن وہ نام اس کا اتنا ابو جہل مشہور ہو گیا جہالت والا کہ سب اسی نام سے جانتے. تو ہوشیار تھا, ذہین تھا, لیکن تکبر بہت تھا اور جہالت بہت تھی, اس لیے اس کا نام جو مشہور ہو گیا ابو جہل. تو
उसकी जो जाहिलियत की रग थी फड़क गई, दूसरे तो खामोश थे, लेकिन जैसे इसको पता चला कि हुजूर यहाँ हरम में आके नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो उसने बेहुदा हरकतें शुरू की, हुजूर को डराना, धमकाना, लोगों के सामने धमकियाँ देना कि ऐसा करूँगा वैसे करूँगा। चुनाचे हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, उसमें मुख्तलिफ़ की बेहूदियों का तस्करा है। हज़रत अबू हुरैरा की रिवायत में है कि उसने लोगों से कहा, क्या मोहम्मद तुम्हारे सामने ज़मीन पर अपना मुंह टिकाते हैं? यानी ये नया तरीका है इनका कि मुंह जो है ज़मीन पर रख के इबादत करते हैं। लोगों ने कहा हाँ। तो उसने कहा, लात उज़्ज़ा की कसम, मूर्तियों के नाम थे उनके, लात उज़्ज़ा की कसम, अगर मैंने ऐसा देखा उनको कि यहाँ हरम में आके वो सजदा कर रहे हैं, तो मैं गर्दन पर पांव रख दूंगा और मुंह उनका ज़मीन पर रगड़ दूंगा। उसने कहा, चुनाचे हदीस में आता है कि वो अल्लाह के नबी जब सजदे में गए तो आगे बढ़ा भी हो उसी नीयत से कि आपका जो सर है उसको कुचल दे, लेकिन अचानक फिर पीछे हटने लगा और अपने हाथ से गोया कोई चीज़ को बचा रहा है, कोई चीज़ हमला कर रही है, इस तरह से वो पीछे हट गया। लोगों ने पूछा, क्या बात है भाई, आप तो आपका इरादा ऐसा था, आप आगे बढ़े थे, फिर पीछे क्यों हट गए? उसने कहा कि मैंने जब मैं आगे बढ़ा तो मैंने एक आग की खंदक देखी, बीच में एक आग आ गई और ऐसी एक हौलनाक चीज़ देखी है मैंने, और कुछ पर मैंने देखे, यानी फरिश्तों के पर और आग, जैसे फरिश्ते गए हमला और हो रहे हों, ऐसा उसने देखा, पीछे हट गया। और एक हदीस शरीफ में है, हुजूर ने फरमाया कि अगर वो मेरे करीब फटकता तो मलाइका उसके चीथड़े उड़ा देते। तो ये अहमद, नसई, इबन जरीर, इबन अबी हातिम, इबन मुनज़िर, अबू नईम अस्फहानी और बैहक़ी के अंदर ये रिवायत है। और एक रिवायत हज़रत इबन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से है, उसमें वो कह रहा है कि अगर मैंने मोहम्मद को काबे के पास नमाज पढ़ते देखा तो गर्दन पाँव तले दबा दूँगा। तो उसकी ये बात हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँची कि उसने ऐसा कहा है, तो आपने फरमाया कि अगर वो ऐसा करेगा, करीब आएगा, करीब भी फटकेगा तो मलाइका अलानिया उसे आ पकड़ेंगे, फरिश्ते आके पकड़ लेंगे। ये बुखारी, तिर्मिज़ी, नसई और बहुत सारी किताबों में। और एक रिवायत हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकाम इब्राहिम के पास, जो एक ख़ास जगह है सबको मालूम है, मुकाम इब्राहिम के पास आप नमाज पढ़ रहे थे, तो अबू जहल उधर से गुज़रा और कहा कि मैंने तुमको मना नहीं किया इससे, ऐसा मत करो, मैंने मना नहीं किया। फिर उसके बाद उसने धमकियाँ देनी शुरू की, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको झिड़क दिया, असर नहीं लिया उसको, झिड़क दिया। तो उसने कहा कि अच्छा, किसके बल पे मुझको तुम डराते हो? खुदा की कसम, इस वादी में सबसे ज़्यादा हिमायती, सबसे बड़ा ग्रुप मेरा है, तुम किस बल पे मुझे डरा रहे हो? तो ये भी मुसनद अहमद, तिर्मिज़ी वगैरह में रिवायत है। तो इन हालात में ये आयतें नाजिल हुई है आज जो पढ़ी गई हैं, और बिल्कुल गोया इन आयतों का यही मुकाम है जो वहाँ यहाँ रखा गया है। कुरान मजीद की नुज़ूल की तरतीब अलग है और किताब की तरतीब अलग है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो है, जब भी कभी वही लाते थे तो अल्लाह के नबी कुरान मजीद के लिखने वालों को बताते थे कि आज जो आयतें उतरी हैं उसको फ़लाँ आयत के बाद रखो। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही अल्लाह के मर्ज़ी के मुताबिक आयतों को सेट किया। तो नुज़ूल की तरतीब अलग है। कुरान जिस अंदाज़ में मुरतब है, पहले सूरह फातिहा, फिर जो सूरतें हैं, ये किताब की तरतीब अलग है। तो अल्लाह के नबी ने गोया यहाँ पर इन आयतों को रखवाया है। इसमें मुनासबत भी है, इसलिए कि पहली वही की आयतें शुरू में थी, उसके बाद ये पहला वाक़या है जो मुठभेड़ का वाक़या, जब अलल ऐलान टकराव हुआ, कुफार से पहली मरतबा टकराव हुआ, तो इसको यहाँ रखवाया गया। तो आयत के अल्फाज हैं, कल्ला इन्नल इंसान लयतगा। अल्लाह यहाँ से बात शुरू कर रहे हैं, जो उसने आके धमकियाँ दी,
हालांकि अल्लाह के नबी क्या कर रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। अल्लाह को तो वो भी मानता है, अल्लाह को कौन नहीं मानता दुनिया, तो अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, नेक काम कर रहे हैं, लेकिन वो आके इस तरह से, सारे लोग तो खामोश हैं और ये जो है आके धमकियां दे रहा है और इतनी सख्ती का इजहार कर रहा है कि मैं बिल्कुल सर कुचल दूंगा। कितनी सरकशी है इसमें, और कुचलने के लिए आगे भी बढ़ा हो। ये और बात है कि फरिश्तों को देखकर पीछे हट गया। तो अल्लाह फरमाने पहले तमहीद है, कल्ला इन्नल इंसान लयतगा, हरगिज नहीं, बेशक इंसान सरकशी करता है। अर्राहुस्तगना, जब देखता है वो अपने आप को कि मैं मुस्तगनी हूँ, मैं लोगों से बेनियाज हूँ। तो यहाँ इंसान का लफ्ज़ आम इस्तेमाल हुआ है, लेकिन मुराद अबू जहल है, उसकी तरफ इशारा है। लेकिन अल्लाह ने उन्वान जो है आम इंसान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, इसलिए कि ये तमाम इंसानों की ही ये कमज़ोरी है। क्या कमज़ोरी है कि जब तक इंसान अपने आप को मोहताज समझता है, ज़रूरत समझता है, ज़रूरतमंद समझता है, उस वक्त तक तो सीधा चलता है। और जब ये देख लेता है कि भाई मुझे अब किसी की हाजत नहीं है, पैसा है, दौलत है, ग्रुप है, मैं ताकतवर हो गया हूँ, तो अब उसके अंदर सरकशी आने लगती है और दूसरों पर जुल्म के ख्यालात उसके अंदर आने लगते हैं। आमतौर पर जो मालदार लोग होते हैं और साहिब इख्तदार होते हैं, हुकूमत वाले होते हैं, या जिनके पास खादिमों की कसरत है, नौकरों की कसरत है, तो उन लोगों में ये चीज़ देखने में आती है कि अपनी ताकत में मस्त होकर किसी को खातिर में नहीं लाते। अब जब सारे लोग हैं महफिल में, उन सबको गुस्सा नहीं आ रहा है, इसको अबू जहल को गुस्सा आ रहा है, क्योंकि ये अपने आप को समझ रहा है कि मुझे कौन क्या बोल सकता है, मैं इतना ताकतवर हूँ। तो चूंकि मालदारी भी थी और जत्था भी था और शहर में सब लोग बात मानते थे, ताज़ीम करते थे, इस वजह से अल्लाह के नबी से गुस्ताखी कर रहा। तो पहले अल्लाह ताला ने उन्वान मा इन्ना इला रब्बिका रुजा, लेकिन इंसान को ये समझना चाहिए कि एक दिन अल्लाह के पास जाना है। कोई कितना बड़ा जत्थे वाला हो जाए, दुनिया में कितना बड़ा मुकाम हासिल कर ले, कितनी ताकत हासिल कर ले, अल्लाह से तो बेनियाज नहीं हो सकता। अल्लाह के सामने क्या जोर दिखा सकता है, यहाँ तो वो अल्लाह के सामने इबादत कर रहे हैं अल्लाह के नबी, तो तुम्हारा जोर यहाँ क्यों चला रहे हो, एक दिन अल्लाह के पास जाना है। जैसे बुशरा अरबी में मजदर है, ऐसे ही रुजा लौट कर जाना है, तो एक दिन वहाँ जाना है, वहाँ फिर हिसाब होगा, एक एक अमल का हिसाब होगा, उस वक्त तुम्हारे सामने अंजाम आएगा इस सरकशी का। तो एक तो सादा सीधा मफहूम है कि आखिरत में जो अल्लाह की तरफ पलटना है उसको याद दिला रहे, ये तुम्हारी सरकशी वहाँ इसका अंजाम सामने आएगा। एक दूसरा मफहूम भी बयान किया गया है, थोड़ा सा गहरा सा, कि जो भी इंसान अपने आप को बेनियाज समझ रहा है कि मुझे कोई कुछ नहीं कर सकता, मुझे किसी की क्या ज़रूरत है, इस वास्ते आदमी अकड़ रहा है, जुल्म करने पर आगे बढ़ रहा है, वह उसको समझाया जा रहा है कि जो भी अपने आप को बेनियाज समझ रहा है वो गौर करेगा तो वो बेनियाज नहीं है, हर हाल में अल्लाह का मोहताज है। जो भी अपने आप को बेनियाज समझ रहा है वो भी बेनियाज नहीं है, अल्लाह का तो मोहताज है। अगर किसी इंसान का तुम मोहताज नहीं समझ रहे हो सोसाइटी में, तो हो सकता है तुमको गलत फहमी हो, लेकिन अल्लाह के तो मोहताज हो। अल्लाह की हर मामले में, हर चीज़ में अल्लाह का मोहताज है इंसान। और कोई इंसानों से भी अपने आप को बेनियाज समझ रहा है तो वो भी गलत फहमी है, इसलिए कि इंसान, हर इंसान एक सबके साथ मिलजुल कर रहने की तबीयत है इंसान की, सबके दरमियान रहकर ही इंसान की ज़रूरतें पूरी होती हैं, दूसरों के बगैर आदमी की एक ज़रूरत भी पूरी नहीं हो सकती। जैसे हम पानी पी रहे हैं, पानी अगर सारे इंसान साथ न दें तो हम तक पानी कहाँ से आएगा, कहाँ कहाँ से हो के पानी आ रहा है, कितने लोग उसमें हिस्सा ले रहे हैं तो हमारे घर तक पानी आ रहा है। खाना है एक लुकमा आदमी का, एक जो हम खा रहे हैं रोटी का टुकड़ा या एक चावल का एक लुकमा ले रहे हैं, तो
कितने हजारों इंसानों का उसमें दखल है और कितने हजारों चीजों का और जानवरों का उसमें दखल है, तब जाकर अल्लाह ताला का निज़ाम, समंदर से बादल उठे सूरज की गर्मी से, फिर वो बादल फिर अल्लाह ताला के करम से आए आपके खेत तक आए, खेत में फिर अल्लाह ने टुकड़े टुकड़े खतरे खतरे करके बारिश बरसाई। अगर एक साथ पानी गिर जाता धड़ाम से तो भी खेती आउट हो जाती थी। फिर कितने किसानों ने काम किया, बैल का इस्तेमाल हुआ, मशीनरी का इस्तेमाल हुआ, फिर वो पौधा लगाने के लिए कितने मजदूर इस्तेमाल हुए, फिर उसके बाद कटाई के लिए कितने लोग इस्तेमाल हुए, फिर गिरने में लगाने के लिए लोग इस्तेमाल हुए, फिर मार्केट में जाने के लिए लोग इस्तेमाल हुए, फिर मार्केट से आप लेके आए, तो कितनी मखलूकात का हाथ लग रहा है, तब आपका एक खाने का दाना बन रहा है। लिबास पहन के फिर रहे हैं बड़ी शान से, तो लिबास खुद आदमी अपना बना रहा है, कितने लोगों का इस्तेमाल हो रहा है तो लिबास वजूद में आ रहा है। तो कोई भी आदमी बेनियाज नहीं है, एक सिलसिला है, हर चीज़ में बहुत सारे इंसानों का मखलूकात का मोहताज है। तो अगर ये सब गौर करे आदमी तो पता चलेगा कि ये सारे इंतज़ाम अल्लाह की कुदरत के तहत है, अल्लाह की हिकमत के ताबे हैं, इसलिए कोई अपने आप को बेनियाज न समझे। आगे की आयतों में वो वाक़ा जो उसने धमकी दिए उसका तस्करा शुरा रही तल्लदी यन्हा, तो पहले अल्लाह ने तमहीद बांधी कि ये सारी सरकशी इसलिए है कि तू समझ रहा है कि मैं बेनियाज हूँ, मुझे कौन क्या कह सकता है, हालांकि अगर तुम गौर करो तो हर इंसान मोहताज है। आगे वाक़े के बारे में आयतें इंशाल्लाह कल पढ़ी जाए।